Well, guys, I just want to say that my time with you has been amazing until now, and like one of the things that I'm seeing now is that I just love to, I don't know, I'm not even saying it correctly now, but the big thing is that I think you're a great team, and I love how you work together, and that you all, come together and do everything together, and I think you're the best team I've worked with ever. So I'm definitely going to take that back with me, and you're all in my heart. अनिल जी बताना चाहते हैं कि जब तक अभी तक मैं यहाँ रह चुकी हूँ, Hey guys, listen! मेरे को बहुत ही अच्छा लगा इस टीम के साथ कि अभी तक बहुत जगहों में काम की हूँ, और हर एक जगहों में काम करने से अभी तक सबसे बढ़िया टीम रहा जहाँ मैं अपने आप को इस अनुभव महसूस की यहाँ। और जो एक साथ मिलके सब कुछ खाना और एक साथ रहना, ये मेरे लिए बहुत ही मतलब क्या उत्साह की बात रही है, और इसको मैं अपने साथ लेकर जा रही हूँ ताकि इसको कभी नहीं भूलेंगे। और एनलिस से भी बोल रहे हैं कि फिर एक बार जरूर एनलिस हमारे बीच में आएंगी। So that's definitely what I'm taking back, and I just think you all take pictures and you all work from your heart, and that's beautiful, and I love being around people like that. और चाहते हैं कि तुम सब लोग फोटो खींचो, सब लोग एक साथ मिलके और एक साथ रहो और फोटो खींचो, और इसको मैं बहुत हृदय से चाहती हूँ, इसको प्रेम करती हूँ, और इसी तरह से हमेशा एक साथ मिलके फोटो खींचना और काम करना हमेशा करते रहो। तो ये एनलिस का कहना है, ठीक है। So actually this is sort of a Christmas meal for me. और ये हमारे लिए इनको लगा कि हमारे लिए लगता है कि क्रिसमस का जो खाना है वो उस तरह का लग रहा है ना। Thank you so much. धन्यवाद देव, सब लोगों को धन्यवाद ना, जिसने जो कुछ किया है, ठीक है। And in Dutch we would say eet smakelijk, and it means have a great meal. और ये हमारे साथ एक अच्छा खाना रहे मिल के साथ में करने का, ठीक है। और ये खाना खाओ बढ़िया से, ताकत पाओ, और फिर पहाड़ों में घूमो, ठीक है। सब लोगों को अच्छा लगा है ना? हाँ, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भी कहना चाहता हूँ सब लोगों को जिसने भी मेरी बातों को सुना और खाना बनाया है, और सब लोगों ने काम अच्छा किया है, घूमा है, फिरा है, सब तो बहुत अच्छा लगा ना। और मैं उम्मीद करता हूँ तुम लोगों को मेरे साथ भी अच्छा लग रहा होगा, ठीक है। सबको अच्छा लग रहा है मेरे साथ? अगर जिसको अच्छा नहीं लगता है, अभी नया मैनेजर आ सकता है। नहीं, ठीक है, सबको अच्छा लगता है, और हम भी बहुत तुम लोगों को प्रेम करते हैं, ठीक है। और ऐसे हम लोग फिर से ट्रिप समय पे क्या करते जाएंगे, और एक साथ सबका खाना, एक साथ मिल के खाना, ये हमारा प्रेम को दर्शाता है ना, कि हम एक दूसरे को प्रेम करते हैं, हम एक टीम में हैं और हम एक साथ हैं ना, ये दर्शाता है। तो ये बहुत अच्छा किया तुम लोगों ने, ठीक है। ओके, एक साल में हम लोग की कंपनी कहाँ पहुँचेगी? I told that for me also this is very lovely to be together and to eat meal with together, and everybody has cooked